Assalamu alaikum guys, welcome back to our channel. This is your host Farhan Parvez. And this is Rahil Shahzad. और आज हम जिस वीडियो पे रिएक्ट करने जा रहे हैं ये बेसिकली टॉप गन 2 आ रही है टॉम क्रूज की. उस वीडियो का जो है ये वही है ना जिसपे अभी हमने रिएक्शन करा, जिसपे अभी हमने रिसेंटली रिएक्ट किया था. वो ट्रेलर पे हमने रिएक्ट किया था. हाँ, ट्रेलर पे किया था. ये बहुत उसका जबरदस्त मूवी थी ट्रेलर में. तो ट्रेलर में बड़ी जबरदस्त. ये उसका बिहाइंड द सीन है कि उसके बारे में थोड़ा सा बताया कि उसने जहाज वगैरह जो है वो किस तरह से उड़ाया है और थोड़ी कुछ इस तरह की चीज़ें वो आप मुझे बता रहे थे कि ये खुद स्टंट कर रहे हैं. याद आ गया मुझे, लेकिन मैंने वीडियो देखी नहीं है, मुझे सही नहीं पता, लेकिन इसमें यही चीज़ें बता रहे हैं कुछ इसी तरह का है. तो इस वीडियो का लिंक जो है हम टॉप ऑफ द डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे. मेक श्योर टू सपोर्ट द ओरिजिनल क्रिएटर. और चले आए इसको रिस्टार्ट कर दें. भाई जहाज को देख के तो मैं कुछ अजीब सा हो यार हूँ. After 34 years, Tom Cruise returns as Maverick. 34 साल के बाद ये वही पार्ट बना रहा है. This is a competition film about family, friendship, and sacrifice. It's a love letter to aviation. We're going to show you what it's really like to be a Top Gun pilot. You just can't create this kind of experience unless you shoot it live. In order for us to accomplish this, we have the greatest fighter pilots in the world working with us. We're working with a brand new camera system that allows us to put 6 IMAX quality cameras inside the cockpit. 6 IMAX cameras. Verify cameras are on. Check cameras on. There you go. खुद बैठा हुआ ये जा रहा है. बोल रहे ना वो भाई. ओ वाओ, to Tom, all the actors becoming accustomed to the G-forces by all the training that they're doing. It is aggressive. You can't act that. It distortion the face. They're pulling 7.5 Gs. That's 1,600 pounds of force. I am so proud of them and what they've done. And it is heavy duty. Oh, okay. Not so easy to be. Putting us up in these jets, it's very serious. That's why everybody thought it would be impossible. And I think when Tom hears that something's impossible or it can't be done, yeah, that's when he gets to work. He's enjoying. Flying one of these fighter jets is an absolute thrill ride. We want to make sure that the audience has the same experience. 3, 2, 1. Aviation flown like this has never been done. And chances are it will never be done again. Your instructor is one of the finest pilots this program has ever produced. He is one of the finest pilot we have ever produced. The instructor hai na. His exploits are legendary. Oh, zabardast. What he has to teach you may very well mean the difference between life and death. Your reputation precedes you. I have to admit, I wasn't expecting an invitation back. They're called orders, Maverick. Oh, wow. Thank you.
plus years of service. Oof. Combat medals, citations. Only man to shoot down 3 enemy planes in the last 40 years. Yet you can't get a promotion. You won't retire. Despite your best efforts, you refuse to die. क्या सीन है, हर चीज रियल लाइफ शूट करी हुई. You should be at least a 2-star admiral by now. Yet here you are, captain. What is that? It's one of life's mysteries, sir. Dialogue in that. Inevitable, Maverick. You kind of set it for extinction. Maybe so, sir. But not today. राहिल भाई से मैं बाद में पूछूंगा भाई, मैं पिछली वीडियो में भी बता चुका हूँ कि जहाज को देख के ना मुझे कुछ होने लगता है अंदर से, क्योंकि ये मेरे पायलट बनना चाहते थे. अनफॉर्चुनेटली यूट्यूबर बन गए. मुझे पायलट बनने का शौक था जब मैं छोटा था, मैं पहले ही बता चुका हूँ. जो हमारे नए व्यूवर्स हैं मैं उनको बता रहा हूँ. तो ये जहाज को देख के और ये जो स्पीड है और इनके अंदर होता है, मुझे ना इनका खून जोश जो बोलते ना करण जोश मारना, वो होता है उनके अंदर, वो मेरे साथ होता है. तो मैंने तो भाई ये मूवी तो मुझे सिनेमा में जाके देखनी है भाई, भाई मुझे ये भी तो चलना है भाई. और मैंने आपको बताया था कि ये हर चीज खुद शूट करता है, आपने देखा यार? मैं यकीन करें मैंने ऐसा बंदा नहीं देखा वैसे, इतना प्रोफेशनल, इतना प्रोफेशनल है. और पायलट बनना और जिस तरीके से इसने जहाज उड़ाया है, ये कोई ये साल साल डेढ़ डेढ़ साल लगते हैं, ये इसने 6 महीने में सीख लिया होगा. और वो भी कोई आम जहाज नहीं, फाइटर प्लेन है. और ये मैं मुझे पता नहीं है कौन सा F-35 है या क्या, कोई एक जदीद ही कोई होगा, लेटेस्ट एयरक्राफ्ट होगा जो भी है. और डायलॉग्स बड़े जबरदस्त हैं मूवी के. और उनका जो प्रोड्यूसर था या कैमरामैन था, वो खुद ये कह रहा था कि ये 34 इयर्स के बाद ये टॉप गन दोबारा बन रही है. और इस मूवी को शूट करने का जो असल मजा है ना, वो रियल शूट करने का है. उसी में जो ऑडियंस का एक्सपीरियंस आएगा उसकी बात और होगी. नो डाउट यार रियल शूट किया. और वो ये भी बता रहा था कि ये जहाज से रिलेटेड मूवी ये वाहिद मूवी है जो लाइव बनी है. ये आज तक कोई इस तरह सारे सीन लाइव नहीं हुए. और कह रहा है कि शायद आगे बने भी नहीं, क्योंकि बहुत मुश्किल है. और नो डाउट अगर एक जहाज क्रैश हो जाए इनसे, जहाज क्रैश हो जाए, बंदा तो चलो इजेक्ट हो जाएगा, जहाज क्रैश हो जाए कितना महंगा होता है, 2-3 जहाज क्रैश हो जाए बहुत बड़ा लॉस होता है एक जहाज भी अगर आपका चले जाए तो. खैर नो डाउट जिस तरीके से इनके बिहाइंड द सीन में दिखाई गई हैं चीज़ें, बाकी देखने वाली मूवी होने वाली है ये तो. ये यही है सब व्यूअर्स से कि जरूर देखिएगा ये वीडियो. इसका वो डायलॉग कहता था कि यार यू इतना टाइम हो गया तो यू शुड बी 2 बैचेस कॉमरेड या कुछ, आई डोंट नो, मुझे उनकी आर्मी का नहीं पता कि 2 बैच का आपको कॉमरेड होना चाहिए था या कुछ, बट यू आर स्टिल अ कैप्टन, व्हाट इज दिस. तो वो कहता है इट्स अ मिस्ट्री सर. इट्स अ मिस्ट्री यार. टॉम क्रूज, नो टॉम क्रूज तो फिर मजा ही अलग है टॉम क्रूज. तो गाइज इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं. और हमारी वीडियो को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें अपने फ्रेंड्स फैमिली मेंबर्स के साथ, और हमारी वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन भी प्रेस करें, और हमें कमेंट करके बताएं कि किस वीडियो पे आप चाहते हैं कि हम रिएक्ट करें. हम आपकी बताई हुई वीडियो पे इंशाल्लाह रिएक्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो पे. और तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.